हेलो गाइस। तो भाई जो भाई भी मेरे ये स्टील बड का ये SBA20 यूज़ करते हैं उन्हें दिक्कत आती होगी, क्योंकि इसमें ये जो चिन कटन लगा रहता है, इससे जब आप राइड करते होगे या अपना माइक सेट करते होगे तो हवा अंदर आती है। तो भाई मेरे को भी यही प्रॉब्लम हो रही थी, तो मैं ये लेके आया हूँ। ये एपेक्स एग्जॉर का जो हेलमेट आता है उसका ये है। आप हेलमेट शॉप पे जाके ये मांग लेना, ये 200-300 रुपये का मिल जाएगा आपको किसी भी शॉप पे। और उसके बाद आप ना ये निकाल लेना इसका, देखो ये जो पार्ट है, इसके बाद आप ये वाला पार्ट खोल लेना और इससे इस प्रकार से ग्लू लगा देना। उसके बाद इसे दोबारा यहाँ पे नट से कस देना, तो आपकी हवा वगैरह जो है वो अंदर नहीं जाएगी और माइक आपकी प्रॉपर आवाज़ को रिकॉर्ड कर पाएगा। मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। भाई जब आप फेविक्विक से चिपका लोगे तो ये कुछ ऐसा लग जाएगा इतना। ये अब हवा को अंदर जाने नहीं देगा, ठीक है, साइड से निकाल देगा आपके। और अगर आप पे फेविक्विक ना हो तो आप ग्लू गन से भी चिपका सकते हो इसे, ऐसे खोल के, जैसा मैंने आपको बताया था। और ये नट से कस गया है, देखो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। अंदर से ये कसा हुआ आपको दिखेगा नहीं अभी। ये जो नट दिख रहा है ना, ये साइड में नट है, ये 5 नट होते हैं, आपको खोलने पड़ेंगे। खोल के आप इसे ऐसे कस लेना, तो ये ऐसा हो जाएगा।